अभी सायरन सुनते होंगे। अगर कोई ट्रेन रेलवे स्टेशन पर आने से पहले अलर्ट करता है लोगों को कि ट्रेन आने वाली है, और या बैरियर जो देख रहे हैं रेड कलर का जो स्टॉप लगा, ये देख सकते हैं कैसे लाइव और बरोबर गाड़ी कैसे जा रहा है, देख सकते हैं। इसके लिए स्टॉप कर रखा है। अब देखिए गिरेगा, ऊपर कर रहा है और नीचे कर रहा है, देख सकते हैं आप। जैसे ही बस ये देखिए कैसे गिर रहा है, सायरन जब तक बजेगा। ये बिहार का काफ़ी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है और जानकारी। और साइकिल वाले कैसे पार कर रहे हैं, देख सकते हैं आप। सायरन ही बंद हो गई है।